हेलो गाइस, वेलकम बैक इन माय चैनल। सर्दियों का मौसम आ गया है और सर्दियों के मौसम में सर्दी जुकाम फ्लू होना एक आम सी बात है। तो इसका एकमात्र उपाय है अदरक, और बच्चे अदरक खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते। तो आज मैंने बनाई है अदरक कैंडी। तो अदरक कैंडी के लिए हम ले लेंगे 200 ग्राम अदरक और इसको पील करके रफली कर लेंगे चॉप। अब इसको ग्राइंडिंग जार में डाल दूंगी मैं और इसका कर लेंगे हम स्मूथ पेस्ट तैयार। लीजिए, हमारा बिल्कुल फाइन स्मूथ पेस्ट तैयार है। अब इसको मैं कढ़ाई में डाल दूंगी और ऑर्गेनिक होने तक पकाऊंगी। अब मैं इसमें डाल दूंगी 400 ग्राम गुड़। ध्यान रखिए, जितना आपने अदरक लिया है उसकी डबल क्वांटिटी में हमें चाहिए गुड़। देखना कैसे आपके बच्चे इस कैंडी को खुश होके खाते हैं। हमें इसकी चाहिए रिबन जैसी कंसिस्टेंसी। तो अभी ये नहीं बनी, तो अब मैं इसमें डाल दूंगी 1 चम्मच ब्लैक सॉल्ट, हाफ चम्मच टर्मरिक, हाफ चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, घी। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूंगी। देखिए, अब कंसिस्टेंसी बिल्कुल रिबन जैसी हो रही है, आ रही है ना बिल्कुल लेयर। तो मैं बिछा लूंगी बटर पेपर और उसको एक स्पून से दे दूंगी कैंडी की शेप। थोड़ी देर बाद रूम टेम्परेचर पर ये हो जाएगी बिल्कुल सेट और ये बिल्कुल उतर जाएगी। हम इसको 1 महीने के लिए स्टोर करके एयरटाइट कंटेनर में रख सकते हैं और ये टेस्टी लगती है। इफ़ यू लाइक माई वीडियोज़ प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।